खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे बाबा उतरो यार। अरे ऊपर आ, कहाँ चले गए यार? जैसे बहुरान हो तू। खसिया होएगा। खसिया में चलो ऊपर, चलो ऊपर, चलो चलो ऊपर। चलो पापा चलो। यहाँ लेटाओ, यहाँ अंदर आओ, सरो। हाँ लेट जाओ, लेट जाओ, लेट जाओ भाई। हाँ हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आ। अरे यार, अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? पीछे का पड़ा। अरे यार, कहाँ से आई गई खसिया यार? हमने आवत है। अरे भाई मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे यार? माफ कर दी। बैठो बैठो तो बताएं। आपको बैठो, आपको बैठो। एकदम से तो यार कहाँ बहुरान एकदम से? अस्पताल में खुदा की फांसी बना लीजिए, एकदम दिमाग खराब कर दिया। आफत है पूरा यार ये। पूरा आफत का पुड़िया है। डॉक्टर साहब बाहर निकालो। हम मना अरे माफ कर दे भाई। बाहर निकालो। लेटो यार तुम यार। ये यार, डॉक्टर साहब पकड़ को कि ना पकड़ दो, एकदम पागल। अरे हम डॉक्टर हैं भाई, हम डॉक्टर हैं, मत परेशान करो। खसिया परेशान किया। अरे तो तुम डॉक्टर बन जाओगे। छोड़ो छोड़ो छोड़ो। कहाँ गए बाबा? अरे यार उसको भी लेके गायब हो गया भाई, मेरी मरीज है यार। अरे वो कार पे है यार। हॉस्पिटल बर्बाद। अरे यार वहाँ है कहाँ? यार पापा उतारो यार, तू इनमें से कहाँ कहाँ भाग जा? कहाँ लेके जाते हैं हम लोग?